नमस्कार दोस्त, स्वागत है आप सभी को हमारे चैनल फैक्ट नॉलेज को। आज हम जानेंगे पक्षियों के बारे में कुछ रोचक तथ्य। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो का आखिर तक जरूर देखना। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। मयूर धरती के सबके सुंदर पक्षियों में एक है। मयूरों की 3 प्रमुख प्रजाति हैं, जिनमें से 2 एशिया मूल की है और एक अफ्रीका की। नीला भारतीय मयूर और हरा मयूर एशियन प्रजाति की, कंगा मयूर अफ्रीका प्रजाति की। मयूर मुख्यतः भारत, श्रीलंका और बर्मा में पाए जाते हैं। नीला मयूर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। 23 जनवरी 1963 के भारत सरकार द्वारा नीला मयूर को भारत का राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया था। मयूर मुख्यतः जमीन पर रहने वाले पक्षी है। मयूर उड़ सकता है, लेकिन केवल सीमित दूर तक। प्राचीन काल में मयूर पंखों का इस्तेमाल लिखने के रूप में किया जाता है और पॉश जैकेट कई तरह की सजावट सामान में बनाने में होता है। मयूर की पंखों के लिए उसे शिकार करने की आवश्यकता नहीं है। गर्म के मौसम में खुद ब खुद अपने पंखों का झाड़ देता है। एक मयूर की पैरों में 4 उंगलियां होता है, जिनमें से 3 आगे की और 1 पीछे की ओर फाइट करती है। उंगलियां की ऐसी संरचना मयूर के लिए शाखाओं को पकड़ना और पेड़ में घूमना आसान बनती है। हिंदू धर्म में मयूर का विशेष महत्व है। भगवान श्री कृष्ण के मुकुट पर मयूर पंख सजा होता है। भगवान शिव के पुत्र कार्तिकेय के वाहन मयूर है। शिकारी से बचने की कोशिश में ये रात में पेड़ की ऊंचाई पर सोने के लिए मुख्यतः उड़ान भरते हैं। जंगल में पाए जाने वाली मयूर का जीवन काल शिकारियों वजह से लगभग 20 वर्ष तक आयु सीमित रहता है। चिड़ियाघर या अन्य सुरक्षित स्थान में रहने वाली मयूर का जीवन काल लगभग 50 वर्ष तक होता है। नंबर 2, हंस जड़ पक्षी परिवार एनाटिडी की सबसे बड़ी सदस्य है और सबसे बड़ी उड़ान वाली पक्षियों में एक है। हंस उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध भूमध्य रेखा की दोनों किनार पर पाए जाते हैं। उत्तरी हंस सफेद रंग की होती है, उनका चांच नारंगी रंग की होती है। दक्षिण हंस का रंग सफेद और काले रंग का मिश्रण होता है, इनका चांच लाल रंग या काले रंग की होती है। हंस अफ्रीका और एंटार्कटिक महाद्वीप में नहीं पाए जाते। काले हंस मूल रूप से ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में पाए जाते हैं। हंस का जीवन काल लगभग 20 से 30 साल तक होती है। हालांकि प्रजाति अनुसार हंस के जीवन काल में विविधताएं मौजूद होती है। हंस के शरीर पर 25,000 से अधिक पंख होती है। जुलाई अगस्त महीना में हंस अपने पंखों को झाड़ देता है। इसी दौरान वो 6 सप्ताह तक उड़ने में असमर्थ होती है। 6 सप्ताह बाद पंखों आ जाने पर ये फिर से उड़ने में सक्षम हो पाता है। ये एक गलत फहमी है कि हंस काटती है, क्योंकि हंस की दांत नहीं होती, पर ये अपनी चांच मार देता है, जो त्वचा में कुछ जलन पैदा कर सकता है। हंस जमीन और पानी दोनों पर सो सकता है। वो एक पैर पर खड़े होकर जमीन पर सोता है। काले हंस एक पैर से तैर सकता है। विश्व की सुंदर पक्षियों में एक है तोते, जिसे मिट्टू या पोपटो कहकर भी बुलाया जाता है। दुनिया में सबसे लोकप्रिय पालतू पक्षियों में सुमारे सुंदर पक्षी गान के कुल से संबंधित है। दुनिया में तोते की लगभग 313 प्रजातियां पाई जाती है। भारत में देसी तोते की लगभग 12 प्रजातियां पाई जाती है। तोते को विवेक पक्षी भी कहा जाता है। इसे चाहे कितने लंबी समय पालतू बनाकर क्यों न रखा जाए, एक बार ये पिंजरे से बाहर निकल गया तो अपने मालिक की तरफ से पलटकर कभी नहीं देखता। तोते एकमात्र ऐसा पक्षी है जो अपने पैरों का उपयोग करके भोजन उठाकर अपनी चांच तक ले जा सकता है। तोते के बारे में अनोखा बात यह भी है, मनुष्य की तरह अपने बच्चों की नाम रखता है और ये नाम जीवन भर के लिए होती है। कुत्ते और बिल्ली के बाद तोते सबसे लोकप्रिय पालतू जीव है, क्योंकि ये बुद्धिमान और रंग बिरंगी होती है। साथ में इनकी कई प्रजातियां बात करने की क्षमता होती है। तोते का पालन का इतिहास 1000 वर्षों से भी अधिक पुराना है। प्रजातियों के आधार पर तोते का जीवन काल 10 से 45 वर्ष के मध्य में होता है। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल फैक्ट नॉलेज को और बेल आइकन को दबा दीजिए ऐसे ही रोचक तथ्य सबसे पहले जानने के लिए।